ओपन है पेज नंबर 75। हाँ जी प्रणय, आवाज की प्रॉब्लम है। I'm putting the mic, right? So we have done beta 6 questions. Now come to the 7th question. 7th question I will discuss. You have to do yourself. What is the 7th question? Yamini and Fatima, two students of class 9 of a school, together contributed rupees 1000 towards the Prime Minister Relief Fund to help the earthquake victims. Write a linear equation which satisfies this data. You may take their contribution as rupees X and rupees Y. Two girls हैं, दोनों ने contribute करके कितने rupees दिया? 100. ठीक है? तो it means first की money plus second की money is equal to 100. दो variable में equation बनानी है. So you will write let the money contributed by this Yamini is rupees X and money contributed by Fatima is rupees Y. According to question, X plus Y is equal to 100. X plus Y is equal to 100. Now it is very easy. You can write Y is equal to 100 minus X. Then put the value of X and find the value of Y, and then you have to make the graph. Ab dekho idhar. Now, if I put X as 0, Y is 100. If I put X as 1, Y is 99. X 2 pe 98. So, sare 90s mein aa gaye. Idhar dekho. If I put 0, it is 100. If I put X 1, 100 minus 1, 99. If I put X 2, it is 98. If I put 3, it is 97. Then how to make the graph? कितना बड़ा ले लोगे बेटा? अगर आप 10, अगर आपने X axis पे ले लिया 1, 2, 3, और Y axis पे क्या लोगे? 10, 10 का difference. और अगर 10, 10 का difference लोगे, तो जहाँ 90 और 100 है, सारे पॉइंट्स उसके बीच में आ जाएंगे. कर सकते हो, गलत नहीं है. बट व्हाट वी कैन डू इन दिस क्वेश्चन, वी कैन टेक द बिगर वैल्यू ऑफ एक्स. वी कैन टेक द बिगर वैल्यू ऑफ एक्स. इफ एक्स इज 10, वाई इज 100 माइनस 10 इज 90. हाँ जी धीरेन. मैम, कैन वी यूज किंक इन दिस ग्राफ्स? यस यू कैन, यू कैन. ओके मैम, यू कैन यूज किंक. ठीक है, इफ एक्स इज 20, वाई इज 80, एक्स 30, वाई 70, एक्स 40, वाई 60, देन व्हाट यू कैन डू, व्हाट इज द प्रॉब्लम? Then what you can use? X-axis or y-axis पे आप 10, 10 का ले लो. 10, 10 इधर, minus 10, minus 20 उधर. 10 ऊपर, 10 negative. Means on both the axes you can take the difference of 10, 10. It is not compulsory to take the put the values as 1, 2, 3 only. It is our wish. ठीक है. So this you graph, you can make the table and further graph you have to make yourself. Any doubt? हाँ जी बेटा, I hope it is clear. See the next question. कैसे हो? मैम भी ठीक है. बैठो. क्वेश्चन नंबर 8. इन कंट्रीज लाइक यूएसए एंड कनाडा टेम्परेचर इज मेजर्ड इन फारेनहाइट, वेयर एज इन कंट्रीज लाइक इंडिया इट इज मेजर्ड इन सेल्सियस.
Here it is a linear equation that converts Fahrenheit into Celsius. जैसे हम लोग temperature Celsius में measure करते हैं, in foreign countries they measure the temperature in Fahrenheit. So there is a relation between Fahrenheit and Celsius. मान लो अगर 90 degree Celsius है, तो वो कितना Fahrenheit होगा? उसके लिए ये formula है. Book में देखो, C की जगह पे मान लो हमने 90 fill किया. तो हमें पता कैलकुलेट करके हमारे पास आ जाएगा कि 90 डिग्री सेल्सियस इज इक्वल टू व्हाट फारेनहाइट. समझ आ गई? ड्रॉ द ग्राफ ऑफ द लीनियर इक्वेशन अबव यूजिंग सेल्सियस फॉर एक्स एक्सिस एंड फारेनहाइट फॉर वाई एक्सिस. लेट्स स्टार्ट. मजा आ रहा? कुछ क्लास लगाई थी ऑनलाइन? ओके, राइट डाउन टेम्परेचर इन सेल्सियस. लेट टेम्परेचर इन सेल्सियस इज इक्वल टू एक्स. Temperature in Fahrenheit is equal to y. इन्होंने लिखा है क्वेश्चन में, ठीक है? अगर नहीं लिखा तो let, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है इसलिए let रहने दो. But अगर नहीं लिखा हो तो आप अपनी मर्जी से किसी भी temperature को x और किसी भी temperature को y ले सकते हो. So temperature in Celsius is equal to x. Temperature in Fahrenheit is equal to y. What is given? F is equal to 9/5c plus 32. It is given. हाँ जी. रहने दे सकते हो, रहने दे सकते हो, बट क्योंकि बुक में लिखा, क्वेश्चन में लिखा है, इसलिए एक्स वाई. यूजली बच्चों को आदत क्या होती है एक्स वाई लेने की, इसलिए हम लेते हैं. लेकिन आप एफ सी में भी छोड़ सकते हो, कंपल्सरी नहीं है. लेकिन अगर क्वेश्चन में लिखा है, जैसे यहाँ पर लिखा है कि सेल्सियस को एक्स ले लो और फारेनहाइट को वाई, तो फिर लेना पड़ेगा. ठीक है, फारेनहाइट को हमने क्या लिया? वाई. So y is equal to 9/5x plus 32. This is our linear equation. Now, beta, we have to make the graph. Look here. Now, if I put x as 0, so 0 multiply by anything 0, y kitna aa jayega? 32. Theek hai, 0 ka baad mein. Fir uske baad agar main 1 put karti hu, haan. अगर मैं 1 पुट करती हूँ बेटे, तो 9 × 9/5 आ जाएगा. 9/5 फिर वो पॉइंट्स में आएगा. तो बेटर है हम क्या करते हैं, 5 का मल्टीपल लेते हैं कि वो 5 से कट हो जाए. फिर 10 लेंगे, 5 2 से कट हो जाए, इस तरह से. ठीक है, सो लेट x इज इक्वल टू, x इज इक्वल टू 5. y इज इक्वल टू 9/5 × 5 + 32. y इज इक्वल टू 41. जीरो भी ले लेते हैं, अभी रुक जाओ. जीरो पे 32, इसको तो कैलकुलेट करने की भी जरूरत नहीं. ठीक है, 5 पे 41. यू कैन डू द कैलकुलेशंस ओरली आल्सो, अपनी मर्जी से लिया. जैसे 1 2 नहीं पुट करते, पुट 1 x 1, पुट x 2, ऐसे ही 5 अपनी मर्जी से पुट किया. ये आपके पास लीनियर इक्वेशन आ गई. नाउ यू हैव टू मेक द ग्राफ. How you make the graph? X की value डालते जाते हैं, y की value मिलती जाती है. तो x की value usually हम क्या डालते हैं? 0, 1, 2, 3, वो depend करता है. अब हम बड़ी value डाल रहे हैं, ऐसे. ठीक है, x 10, y is 9/5 × 10 + 30. 5 × 10, 50. ठीक है, 10 से हमारे पास आ गया 50. और 20 पे make the table, then we will make the graph.
बिल्कुल ले सकते हो -5, वो तो और अच्छा है। अगर आप -5 लेते हो तो वैल्यू कम आती जाएंगी। बात समझ में आ गई? तो क्या हो गया, माइनस वाले साइड ग्राफ नहीं बनाते हम। अगर आप वैल्यू -5 लेते हो, लुक ऑन द बोर्ड, इफ एक्स यू टेक -5, व्हाट इज वाई? 9/5 इनटू -5 प्लस 32, -9 प्लस 32 इज व्हाट? 32 माइनस 10 20 प्लस 23, मतलब पास पास की वैल्यूज आएंगी। -5 लो, फिर -10 लो, ऐसे। इट इज योर विश, यू कैन टेक। नहीं कर रही है, देयर इज नो चॉक इन योर क्लास। उठाओ दो, मुझे मैंने ये लगा रखा। कीप दिस बॉक्स देयर, खाली है कि है कुछ? ये भी रख दो, फिर रन दे। नाउ आई एम गोइंग टू रब। Now the value of x is what? 0, 5, 10, 15. Y की क्या है? Minimum 32, maximum 10 ले लें। नहीं, हम स्टार्ट ही 32 से करें। 32, 34, 36, 38, 40. हाँ हाँ, बट 10 का भी ले सकते हो। 5, 10, 15 -5। देखो आप, पता क्या है, अगर आप पॉजिटिव की बजाय नेगेटिव वैल्यूज लेते हो ना, जैसे -5 पे हमारा क्या आया था? 23। -10 पे क्या आएगा? -10 पे आएगा -18 प्लस 32, हाँ 14 आएगा, है ना? जैसे इधर देखो -10 पे, मैं ऐसे एक्स्ट्रा वैल्यूज देख, -10 पे आएगा 14। तो आपको 59 तक पहुंचने की जरूरत ही नहीं पड़ रही, पास पास हो जाएगा। ठीक है, काट दो, काट दो, मत करो, ये लो 15, 59 काट देते हैं। हमें चार वैल्यूज लेनी है। हमने 0 लिया, 5 लिया, -5 लिया, -10 लिया। -10 भी ना लो, 50 भी तक भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, 41 तक। मतलब ये आपको बता रही हूँ, बट फिर भी वो भी आना चाहिए। कैसे? ये लो 10, ठीक है, लेट्स प्लॉट। देखो मेरी मर्जी, कहां पर बेटा? 5 का लोगे तो 50 तक पहुंचने में बहुत बॉक्सेस चाहिए। 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 10 चाहिए। 10 बॉक्सेस बन ले सकते हो, ग्राफ बड़ा होता है, ले लो आप 5-5 का ले लो। बट सुनो मेरी बात, योग, जब 5 का डिफरेंस लेते हो तो 41 प्लॉट और 32 प्लॉट करने में आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि आपको सिखाया हुआ है, then you have the number 32, 41 like this, then always avoid taking the difference of 5 and 50. कहती थी ना, याद है? ग्राफ में होते हैं, बट जब 5 का डिफरेंस लेते हैं ना बेटे, तो फिर कैलकुलेट करके पढ़ना पड़ता है। उसमें दो, एक लाइन दो के बराबर है। नाइन के टेबल में 41 कहाँ आता है? 32, 40, अच्छा 9, स्टार्टिंग फ्रॉम 32 कर सकते हो। एक मिनट, 14, 6, 9 ले सकते,
बट ये सबके दिमाग में क्लिक नहीं ना करता, युग एकदम से नहीं करता. यू कैन टेक 14, 23, 32, 41, 50, नीचे उसके नेगेटिव ले सकते हो, कुछ गलत नहीं है उसमें. समझ आ गई बात? There is nothing wrong in that. If you are starting from 23 and in every box the difference is same, 9 का difference है, it's okay. You can take. I hope it is clear to all the students sitting at home also. ठीक है? आप 9 का difference ले सकते हो, कोई गलती नहीं है. But हमें usually आदत नहीं ना होती, इसलिए दिमाग में क्लिक कर जाए तो बहुत अच्छी बात है, ना करे तो फिर. आगे देखो, 0 पे 32. अल्टीमेटली हमारी स्ट्रेट लाइन बननी चाहिए और वो बनेगी. 5 पे 41, दिस इज 5, दिस इज माय 41 अपवर्ड्स. 10 पे 50, माइनस 5 पे 23, एक्स माइनस 5 वाई 23, 1, 2, 3. एंड एक्स माइनस 10 पे वाई 14, एक्स माइनस 10 पे वाई 1, 2, 3, 4. You will see, you will get a straight line. ठीक है? नहीं, 23 से 9 से कर लो, तुम 9 से कर लो, 9, 18, 27. बट मेरी बात सुनो ना, अगर आप 9 से करते हो शुरू तो फिर 23 को कहाँ प्लॉट करोगे? उसमें तो बहुत मुश्किल हो जाएगी. हाँ, तो आप शुरू ही 23 से करो ना, 14 से, सॉरी 14 में और 23 में कितना डिफरेंस है? 9 का 23, उसके बाद 32, फिर 41, 50, 50. डायरेक्टली वही नंबर आ जाएंगे. 9 से थोड़ी शुरू करोगे तो प्लॉट करना मुश्किल हो जाएगा. किंक का साइन होता है बेटा, किंक. जैसे मान लो अगर तूने यहाँ से शुरू किया 14 से, यहाँ 23, इसमें कितना डिफरेंस है? 9. ये 32, सब बॉक्सेस में कितना डिफरेंस है? 9. यहाँ कितना डिफरेंस है 0 और 14 में, 14 का? तो यहाँ ऐसे किंक लगती है, zigzag साइन. मतलब क्या होता है इसका, कि हर एक बॉक्स में डिफरेंस सेम है, यहाँ डिफरेंट अलग है. जीरो और पहले बॉक्स में डिफरेंस अलग हो सकता है, बाकियों में सब में सेम होना चाहिए. ठीक है? उसके बाद बेटा ये जो सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ऑल दिस पार्ट्स यू विल ट्राई योरसेल्फ एंड यू आर नॉट टू डू इन द ग्राफ. ये ग्राफ में करने की जरूरत नहीं है क्योंकि नहीं लिखा नहीं हुआ, फ्रॉम द ग्राफ नहीं लिखा हुआ. बेटा बुक देखो, इसी क्वेश्चन में सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ पार्ट है ना. इफ द टेम्परेचर इज 30 डिग्री सेल्सियस, What is the temperature in Fahrenheit? Means, इसमें अब आप क्या करोगे? 30 degree Celsius means x Celsius को हमने x लिया था, x 30 है, तो y कितना है? या find कर लोगे second part? Calculate करके करना है, ठीक है? If the temperature, मैं आपको ऐसे लिख देती हूँ, आप कर लेना फिर calculate, ठीक है? If the temperature is 95 degree Fahrenheit. Now which temperature is given? Fahrenheit given है means कौन सा temperature, कौन सी value given है? Y की value given है. कितनी? 95. Third part में बेटे Y 95 है, आपने X find करना. So Y की जगह पे 95 fill करोगे. Third, fourth and fifth part just try yourself. Now come to exercise 4.4, very important exercise. इसमें से एक क्वेश्चन यूजुअली आता ही है हमेशा. Any doubt to anyone?
हाँ दो क्वेश्चन है ना बेटे एक्स्ट्रा में बन जाते हैं और है भी इजी। क्वेश्चन नंबर वन ऑफ एक्सरसाइज 4.4। जस्ट वन मिनट। हाँ जी बेटा ऑनलाइन स्टूडेंट्स एनी डाउट टू एनीवन? एनीवन वांट्स टू से एनीथिंग आस्क एनीथिंग फाइन गुड। सो एक्सरसाइज 4.4 गिव द ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन। ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन मीन्स ग्राफिकल, ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना है। ज्योमेट्रिक वर्ड आ जाए तो ग्राफ पे ही रिप्रेजेंट करना है। ऑफ वाई इज इक्वल टू 3 एज एन इक्वेशन इन वन वेरिएबल एंड सेकेंड पार्ट इन टू वेरिएबल। फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द इक्वेशन? वाई इज इक्वल टू 3। फर्स्ट पार्ट है इन वन वेरिएबल। तो वन वेरिएबल में है, एक वेरिएबल हमारे पास है y इज इक्वल टू 3। वी हैव वन वेरिएबल y इज इक्वल टू 3। अभी कुछ नहीं लेंगे x को, जब एक वेरिएबल की बात कर रहे हैं तो x कुछ x उसको इंट्रोड्यूस ही नहीं करना। हमने इसका ग्राफ बनाना है। आपको यूजुअली आदत है y वर्टिकल लेने की, तो आप वर्टिकल ले लो। जैसे अगर हमने सिर्फ y की वैल्यू 3 है तो जरूरी भी नहीं है कि वर्टिकल लेना है। एक वेरिएबल में जब आपने ग्राफ रिप्रेजेंट करना है तो आपने एक नंबर लाइन बनाई 0, 1, 2, 3, 4। ये रहा तुम्हारी रिप्रेजेंटेशन y इज इक्वल टू 3। बस बस एक मिनट अभी करना नहीं है। y की वैल्यू क्या थी? 3। ठीक है, तो ये लिख लो, चाहे इसको ये भी लिखने की जरूरत नहीं है। एक सिंगल नंबर लाइन में सीधी एक नंबर लाइन बनाई, उस पे जो भी वैल्यू है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव साइड, नेगेटिव आती है तो नेगेटिव साइड, हमने रिप्रेजेंट कर दिया। ठीक है, एक हाँ फर्स्ट पार्ट में। सेकंड पार्ट है इन टू वेरिएबल्स। टू वेरिएबल्स का मतलब क्या है कि पहले अब आपको इसमें दो वैल्यूज निकालनी है, x की भी और y की भी। इधर देखो, सबसे पहले हम इक्वेशन बनाएंगे इन टू वेरिएबल्स। आपको सिखाया था हाउ टू रिप्रेजेंट एन इक्वेशन इन द फॉर्म ऑफ ax + by + c इज इक्वल टू 0, रिमेंबर? चल बनवा फिर। क्या y इज इक्वल टू 3 को कैसे बनाऊंगी मैं ax + by में? अच्छा इधर देखो, कैन आई राइट लाइक दिस 0 इंटू एक्स प्लस 1 इंटू वाई इज इक्वल टू 3? हमें ये तो नहीं बोला कि ax प्लस बी सी को भी इधर रखो, हम नहीं रखते। दिस ये पॉइंट नहीं है बेटा, ये मल्टीप्लाई का साइन होता है। दिस डॉट मींस मल्टीप्लाई। हमारी इक्वेशन क्या है, ध्यान से सुनो दोबारा, हमारी इक्वेशन क्या है? y इज इक्वल टू 3। लेकिन अगर हमने इसी इक्वेशन को दो वेरिएबल्स में रिप्रेजेंट करना है तो हम कोई भी वेरिएबल ले लें, साथ में उसका कोफिशिएंट क्या लेंगे? 0। क्योंकि 0 से जब x मल्टीप्लाई हुआ तो 0 बन गया, खत्म हो गया। इसीलिए हमारी इक्वेशन क्या रह गई? y इज इक्वल टू 3। समझ आ रही बात? अब हमने टू वेरिएबल्स में रिप्रेजेंट करना है एक्स की वैल्यूज पे भी। इधर देखो, अगर मैं सपोज इसी को थ्री वेरिएबल्स में रिप्रेजेंट करना चाहूँ तो मैं लिख दूंगी 0 इंटू जेड 0 इंटू एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 3। समझ में आ रही है? नहीं आई वंश? अगर आपके पास ऐसी इक्वेशन है 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 7, दिस इज व्हाट? ध्यान से सुनो, दिस इज एन इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। अगर मैं x के साथ 0 लगा देती हूँ, 0 डॉट मीन 0 मल्टीप्लाई हो, तो 0 इंटू एक्स
ये क्या बनेगा, 0 + 3y इज इक्वल टू 7, 3 छोड़ दो, 0 + y इज इक्वल टू 7, जिसको मैं लिख सकती हूँ y इज इक्वल टू 7. नाउ दिस इज व्हाट इन वन वेरिएबल, इसको मैंने टू वेरिएबल्स में लिखना हो तो कैसे लिखूंगी, 0 × x. अगर कोई इक्वेशन में हमें एक वेरिएबल गिवन है एंड वी हैव टू राइट द इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स, तो हम क्या करेंगे, दूसरा वेरिएबल लिखेंगे और उसके साथ जीरो लगा देंगे. सो दिस इज अवर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स. नाउ हाउ टू मेक द ग्राफ, देखो 1 y छोड़ दो, अकेला y रहने दो, इसको मैं लिख सकती हूँ y इज इक्वल टू 3 − 0 × x. कुछ नहीं किया बेटे, y इज इक्वल टू 3 था, उसके साथ प्लस करके 0 × x लिख दिया. 0 × x मतलब नट शेल में वो जीरो ही है. अब ये इधर प्लस हो रहा है तो मैं उधर जाके इसको माइनस कर दिया. मुझे क्या चाहिए, अपना ग्राफ बनाने के लिए मुझे एक्स वाई की वैल्यूज चाहिए. ठीक है, अगर मैं एक्स को जीरो पुट करती हूँ, वाई की वैल्यू क्या आएगी, वाई माइनस 3 × 0 × 0, y is 3. Yeah. अगर मैं x को 1 पुट करती हूँ, कैसे 2? y is equal to 3 − 0 × 2. 3 − 0 × 2. अरे उधर इधर देखो बेटा, उधर दिख नहीं रहा. अगर बेटा मैं x को 0 पुट करती हूँ, 3 − 0 × 0, 3 − 0, हाँ वरना आगे लाख x लगाओगे वो तो 1x हो जाएगा. x 0 पे y 3, x 1 पे y is equal to 3 − 0 × 1. What is 0 × 1? 3 − 0 = 3. सबका 3 आएगा. x की जो मर्जी वैल्यूज फिल करते जाओ, 0, 1, 2, 3, सब में y की वैल्यू वही रहेगी. ग्राफ बनाएंगे, सब में y की वैल्यूज वही रहेंगी. ये देखो ग्राफ, x x डैश, y y डैश, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. बना लिया एक्सिस. बोर्ड पे देखो पहले, एक्स 0 पे वाई 3, एक्स 1 पे वाई 3, एक्स 2 पे वाई 3, एक्स 3 पे वाई 3, एक्स 4 पे जो मर्जी लेते जो वाई 3. एक स्ट्रेट लाइन बनेगी पैरेलल टू एक्स एक्सिस. बच्चे क्या करते हैं, पॉइंट्स प्लॉट कर देते हैं, लाइन नहीं बनाते, उसका वन नंबर कटता है फिर. सो दिस इज द लाइन. सो दिस इज अ ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन इन वन वेरिएबल एंड दिस इज द ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन इन टू वेरिएबल्स. इफ द वैल्यू ऑफ वाई इज गिवन, यू गेट द लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस. दूसरे क्वेश्चन में वाई की वैल्यू, एक्स की वैल्यू गिवन है तो पैरेलल टू वाई एक्सिस लाइन आएगी. वो कल करेंगे एज अ टाइम इज आउट. ये देखो पहले, इसमें किसी ने कुछ पूछना है तो पूछो. वंशिका समझ आ गया क्वेश्चन, क्यों जोड़ना है, कुछ नहीं बनाना, बस खत्म. क्यों जोड़ना है, ये ऐसे ऐसे क्यों करना है, जोड़ दे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें तो ये स्ट्रेट लाइन चाहिए. छोटे बच्चे हो तो जोड़ोगे, सीधा देख के पॉइंट लगाना सीखो. सेवेंथ में थोड़ी हो और नाइन्थ में हो. हाँ जी धीरेन. हाँ मैम, जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें वाई की वैल्यू 3 है तो फिर एक्स की वैल्यू 0 ही होगी. बिल्कुल 0 होगी बेटा, एक्स की वैल्यू 0 ऐसे नहीं, एक्स की वैल्यू 0 है, एक्स का कोफिशिएंट 0 है. ओके मैम, क्योंकि x का कोफिशिएंट 0 था
इसलिए वो एक्स वाली टर्म ही खत्म हो गई। इसलिए आप एक्स की वैल्यू जो भी लेते हो वाई की वैल्यू वही रहेगी, क्योंकि एक्स का कोफिशियंट ने उस टर्म को ही खत्म कर दिया। सुनते नहीं हो एक बार में, सबसे पहले ये लाइन बोली है युग, ये मैं क्या कर रही हूं? पूछ के ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन का मतलब होता है जो भी करना है ग्राफ पे करना है, शीट पे नहीं करना। बादाम बुदम खाने शुरू कर युग जी। ज्योमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन का मतलब बेटे ग्राफ, ठीक है, एंड वॉट एवर, चाहे आपने सिंगल नंबर लाइन बनानी है वो भी ग्राफ पे बनानी है, ऐसे सिंपल, ये भी ग्राफ पे, ग्राफ पेपर पे, ठीक है जी। लिख नहीं रहे कुछ रिजा? लिख लिया है, ग्राफ बना लो बेटा। एक रह गया इसके बाद स्टैट्स, क्यों नहीं लिखा? लिखा है बेटा, वो वाला सिलेबस नहीं जो मैंने ग्रुप में भेजा, वो देखो उसमें यूक्लिड है, यूक्लिड इज डिडक्टेड, पॉलिनोमियल इज शिफ्टेड टू द नेक्स्ट टर्म PT3, ठीक है, पॉलिनोमियल्स जो इतना बड़ा चैप्टर हमने कर लिया वो नेक्स्ट टर्म में हो गया है। स्टैट्स कौन सा बेटा ग्रुप में भेजा हुआ है, किया हमने क्वाड्रिलेटरल्स तो नहीं है आपको, मैंने ग्रुप में सिलेबस भेजा हुआ, आप वो देखो, वो चैप्टर्स आपको आने हैं, ठीक है। ग्राफ्स है, मीन मीडियन मोड है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन है, काफी कुछ है उसमें। कल स्टार्ट करेंगे, टुमारो वी विल डू दिस वन क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर सेकंड वाला, एंड देन वी विल स्टार्ट स्टैट्स। एनी डाउट बेटा, किसी को कोई डाउट है ऑनलाइन बेटा, एनीवन? सो प्लीज डू दिस क्वेश्चन, पिछली एक्सरसाइज, ठीक है, do this question also in pair and try the second in rough, we will do up, all right, see you tomorrow, take care.